والصلاه والسلام على نبيه وعلى اله واصحابه المطببين بأدابه اجمعين. اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا اما يبلغن عندك الكبر احدهما او كلاهما فلا تقل لهما اف امنت بالله صدق الله ومولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الامين الرؤوف الرحيم. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله يا صاحب الجمال ويا سيد البشر يا صاحب الجمال ويا سيد البشر من وجهك المنير لقد نور القمر لا يمكن السماء كما كان حقه بعد خدا بزرگ آپ ہی قصہ مختصر. بعد از حمد و صلات، حضور سیدی و مرشدی ہر حال میں دستگیر فرمانے والے قبل عالم اعلی حضرت صاحب دامت برکاتہم القدسیہ، حضور سیدی و مرشدی ہر حال میں دستگیر فرمانے والے قبل عالم صاحب دامت شان دامت برکاتہم القدسیہ اور موزہ سامین، اللہ کریم کے کرم اور اس کے فضل کے ساتھ زندگی کی ان خوبصورت ساتوں میں اپنے آقا کریم رؤوف رحیم علیہ الصلوۃ والسلام کے میلاد پاک کے محفل میں حاضر ہو کر اللہ کریم اور اس کے حبیب کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر پاک کر رہے ہیں اور سن رہے ہیں. یہی ذکر پاک دنیا و آخرت میں ہمارے کانوں میں ہوا ہے. ہم اپنے آقا کریم رؤوف رحیم علیہ الصلوۃ والسلام کے میلاد پاک کے محفل میں حاضر ہیں، اپنے آقا کریم علیہ الصلاۃ والسلام کا ذکر پاک سن رہے ہیں کر رہے ہیں. ورفعنا اللہ کا ذکر کے حوالہ سے آپ نے گفتگو سماعت کی، اور یہ بات واضح ہے اور وہ یہ پیغام دے رہے تھے کہ حقیقت میں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہے وہ اللہ کریم کا ذکر کرنا ہی ہے. یہ بات یاد رکھیں، کیونکہ وہ بات ہو رہی تھی. میں یہاں پہ اس بات پہ ایک حدیث پاک جو حدیث قدسی ہے وہ بیان کر کے اپنے موضوع کی طرف آتا ہوں کہ اللہ کریم نے، یہ حدیث قدسی ہے، قاضی ایاز مالکی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اس کو شفا شریف میں نقل کیا کہ اللہ کریم نے ارشاد فرمایا کہ اے میرے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام، جال تو ذکر کا من ذکری فمن ذاکر کا ذاکرانی. اللہ کریم نے واضح طور پر ارشاد فرما دیا کہ اے میرے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام، جال تو ذکر کا من ذکری، ہم نے آپ کے ذکر کو اپنا ذکر بنا لیا. فمن ذاکر کا ذاکرانی، اور جس نے آپ کا ذکر کیا، اللہ کریم فرماتے اس نے ہی میرا ذکر کیا. یعنی حقیقت میں اللہ کریم کا ذکر کرنے والا ہی وہی ہے جو رسول اللہ کا ذکر کرنے والا ہے. اور ذکر کا معنی ہے یاد کرنا، یعنی جس کے دل میں حضور کی یاد بس گئی، اللہ کریم فرماتے ہیں حقیقت میں وہی ہم کو یاد کرنے والا ہے. اس لیے سامعین محترم، حقیقت میں، اور ہے ہی یہی حقیقت، کہ حقیقت میں جو زبانیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر سے آباد رہتی ہیں وہی دل ہیں جن دل میں اللہ اور اس کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت آتی ہے. جن دلوں کو اللہ کریم، جس طرح مجھ سے قبل یہ بات ہو رہی تھی کہ اللہ کریم جن دلوں کو تقویٰ کے لیے چنتا ہے، وہ وہی دل ہیں جو دل بارگاہ مصطفیٰ کریم علیہ الصلاۃ والسلام میں جھکنے والے ہیں. جن دلوں میں حضور کی محبت ہے، جن دلوں میں حضور علیہ الصلاۃ والسلام کا عشق ہے، اور حضور علیہ الصلاۃ والسلام کا
अदब है, वही दिल हैं जिन दिलों को अल्लाह करीम तकवा के लिए मुंतखब करता है। और फिर मक्का पाक के हवाला से आपने समाअत किया कि मक्का पाक में इबादत का बहुत ज्यादा सवाब है। बिलाशुबा मक्का पाक में नमाज तो नमाज है, अगर इंसान बैतुल्ला शरीफ को देखे, बैतुल्ला शरीफ को देखना भी मकबूल इबादत है, बैतुल्ला शरीफ को देखना भी मकबूल इबादत है, और नमाज इंसान पढ़े तो 1,00,000 नमाज का सवाब है या इससे बढ़कर है। लेकिन जब मदीना पाक की बात आए तो मेरे आका करीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, बुखारी शरीफ में बहुत सारी रिवायात इस मजमून की मनकूल है, कि मेरे आका करीम अलैहिस्सलाम ने यह हदीस पाक हुजूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, रब की बारगाह में अर्ज किया, रब की बारगाह में दुआ मांगी कि ऐ मौला, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने मक्का पाक को हरम बनाया था, हरमतुल मदीना ताऊ कमा काल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुजूर फरमाते हैं कि मैं मदीना पाक को हरम बनाता हूं। और फिर मेरे आका करीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, हुजूर ने ये दुआ मांगी कि ऐ मौला, मदीना पाक में जितनी भी चीजें हैं, जितनी भी नेमतें हैं, उन सब में बरकत अता फरमा। और फिर हुजूर अलैहिस्सलाम ने ये दुआ मांगी कि ऐ मौला, तूने हमारे लिए, तूने मेरे लिए और मेरी उम्मत के लिए मदीना पाक को मुंतखब किया है, हब्बिब इलैनल मदीना ता कमा ऐ मौला, तू मदीना पाक को हमारे लिए महबूब बना, कमा हब्बबता मक्का ता औ कमा काल, जिस तरह तूने मक्का पाक को, मक्का पाक की मोहब्बत हमारे दिलों में बिठाई। और हुजूर ने ये दुआ मांगी, और हदीसे पाक में आता है औ अशद, हुजूर फरमाते हैं बल्कि मक्का पाक से बढ़कर मदीना पाक को हमारे लिए महबूब बना दो। और फिर मेरे आका करीम अलैहिस्सलाम ने दूसरी हदीस पाक के ये अल्फाज हैं कि हुजूर अलैहिस्सलाम ने ये दुआ मांगी कि ऐ मौला, जिस तरह तूने मक्का पाक में बरकत अता फरमाई थी, ऐ मौला मदीना पाक में उससे बढ़कर बरकतैन के अल्फाज हैं हदीस पाक में। हजूर ने फरमाया, हजूर रब की बारगाह में दुआ कर रहे हैं कि मक्का पाक के मुकाबला में मदीना पाक में 1 गुना बढ़कर तू बरकत अता फरमा। और बहुत सारे मुहद्दिसीन ने बुखारी के जो शारहीन हैं, इम्दादुल कारी हो या फतहुल बारी हो, उन्होंने इन अहदीस की शरा करते हुए बहुत सारे लोगों ने और भी लिखा है, उन्होंने ये बात लिखी है कि अल्लाह करीम ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह से मदीना पाक को मक्का पाक पर फजीलत अता फरमाई है, और मक्का पाक के मुकाबले में जो मदीना पाक में नमाज पढ़ता है, मक्का पाक में 1,00,000 है, तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने दुआ मांगी कि मदीना पाक में 2 गुना कर दे, जो मक्का पाक में पढ़ेगा 1,00,000 है, मदीना पाक में पढ़ेगा अल्लाह करीम 2,00,000 नमाजों का या उससे बढ़कर सवाब अता फरमाएगा। इसलिए सामिने मोहतरम, मदीना मक्का पाक हो या मदीना पाक हो, वो इंतहाई अजमतों वाली, हुरमत वाली जगह है। अल्लाह करीम हमें हमेशा उन मकामात का अदब करने वालों में रखे, और उन मकामात का अदब और उनकी मोहब्बत अता फरमाए। जो आयत मुकद्दसा मैंने तिलावत की, अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाते हैं, बकदा रब्बू का, अल्लाह करीम फरमाते हैं बकदा रब्बू का, तुम्हारा रब या आपका रब आपको यह हुक्म इरशाद फरमा रहा है, अल्लाह ताबुदू इल्ला इय्याहु, कि किसी की भी इबादत न करो, इल्ला इय्याहु, मगर उस अल्लाह करीम की इबादत के लायक वही जात है। और फिर आगे अल्लाह करीम ने इरशाद फरमाया, अगर इसी आयत को ही समझ लें तो बात बड़ी वाज़ह हो जाती है, कि अल्लाह करीम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं वबिल वालिदैन इहसाना, अपने वालदैन के साथ हुस्न सलूक करो, वालदैन के साथ अच्छा बर्ताव करो, इम्मा यबलुगन्ना इंदकल किबरा, अल्लाह करीम फरमाते हैं अहदुहुमा औ किलाहुमा, अल्लाह करीम फरमाते हैं जब वो पहुंच जाए तुम्हारे पास, तुम्हारी जिंदगी में, अल्लाह करीम तुम्हें ये शर्फ अता कर दे, तुम्हारे नसीब में ये सादत आ जाए कि क्या तुम्हारे वालदैन तुम्हारी मौजूदगी में बुढ़ापे को पहुंच गए, अहदुहुमा औ किलाहुमा, उन दोनों में से एक या दोनों तुम्हारी जिंदगी में बुढ़ापे में पहुंच गए, तो अल्लाह करीम फरमाते हैं, अल्लाह करीम इरशाद फरमाते हैं फला तकुल्लाहुमा उफ्फ़, अल्लाह करीम फरमाते हैं कभी भी अपने वालदैन से उफ तक न कहना, तुम्हारी जुबान से अपने वालदैन के लिए उफ भी न निकले। और फिर अल्लाह करीम फरमाते हैं वला तनहरहुमा, और अपने वालदैन को कभी भी, तनहर का माना है झिड़कना, झिड़कना तो दूर की बात है, कभी ऐसी बात भी तुम्हारी जुबान से ना निकले कि जो बात तेरे वालदैन के दिल पर
ناگوار گزرے، جس سے ان کے دل دکھیں، ان کے دل کو تکلیف پہنچے۔ اور پھر آگے اللہ کریم ارشاد فرماتے ہیں وَقُلَّهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا، جب بھی کہے اپنے والدین سے قَوْلًا كَرِيمًا، بڑی محبت بڑی زبان میں، بڑے پیار بڑے الفاظ کے ساتھ، قَوْلًا كَرِيمًا، محبت بڑے الفاظ، بڑی محبت بڑے الفاظ، اس سے بڑھ کر کیا الفاظ استعمال کیے جائیں، جتنے بھی اچھے الفاظ تو استعمال کر سکتا ہے اپنے والدین کے لیے استعمال کر۔ وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ، اپنے والدین کے لیے ہر وقت اپنے رحمت کے پروں کو بچھائے رکھ۔ اللہ کریم ارشاد فرماتے ہیں وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا، اور رب کی بارگاہ میں یہ ہمیشہ دعا کرتا رہے۔ ذرا تصور تو کریں، رب کی بارگاہ میں یہ دعا کرتا رہے، کیا قُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا، اے مولا تو ان دونوں پر رحم فرما، قُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا۔ مولا جب، ذرا تصور تو کریں، آج انسان بچوں کو دیکھے نا کہ جب چھوٹے بچے ہیں، چھ ماہ کا ہے، آٹھ ماہ کا ہے، انسان جب دیکھتا ہے تو کس انداز میں ماں باپ اس کو سنبھالتے ہیں، انسان تصور تو کرے۔ اللہ کریم قرآن میں ہمیں یہ سکھا رہے ہیں، ہمیں یہ تعلیم ارشاد فرما رہے ہیں کہ ہر وقت تیری زبان پہ یہ رہنا چاہیے کہ مولا جس طرح بچپن میں چھوٹا تھا، جس طرح انہوں نے مجھ کے میرے ساتھ محبت کی، جس طرح محبت کے ساتھ انہوں نے میری پرورش کی، جس طرح محبت کے ساتھ انہوں نے مجھے پالا، اے مولا تو جانتا ہے، میں تیری بارگاہ میں عرض کرتا ہوں۔ یہ قرآن ہے، اللہ کریم قرآن کریم میں ہمیں سکھا رہے ہیں قُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا، مولا وہ اپنی بساط کے مطابق میرے ساتھ محبت کیا کرتے تھے، آج تو اپنی شان کے مطابق ان پہ اپنے فضل و کرم کی بارش نازل فرما۔ سامعین محترم، یہ قرآن ہے، یہ کسی اور کا کلام نہیں، اللہ کریم نے قرآن کریم میں ہمیں یہ آداب سکھائے ہیں۔ کن کے؟ والدین کے، کہ والدین کے ساتھ، والدین کے سامنے جب تمہاری زبان کھلے تو کبھی ایسا کلمہ نہ نکلے، کیونکہ بہت ساری احادیث اور قرآن کریم کی آیات جن میں اللہ کریم نے اور میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں جب کسی نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما حق الوالدین علی ولدہما او کما قال، کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والدین کے اس کی اولاد پہ کیا حقوق ہیں، تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، حضور فرماتے ہیں ما جنتان، حضور فرماتے ہیں وہ والدین اس بندے کی جنت بھی ہیں، اور اگر وہ والدین اس سے راضی نہیں ہیں تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ انہی والدین کی وجہ سے وہ دوسری طرف بھی جا سکتا ہے، وہ دوزخ کی طرف بھی جا سکتا ہے۔ اس لیے سامعین محترم، واضح طور پر قرآن کریم میں اللہ کریم نے ہمیں یہ ارشاد فرمایا، یہ حکم ارشاد فرمایا، اور ہمیں والدین کے حقوق اللہ کریم نے کھول کر بیان کر دیے، سکھا دیے کہ والدین کے سامنے کبھی بھی اونچی آواز بھی نہ نکالو، اف تک نہ کہو، ان کو مت ایسی بات کہو، ولا تنہر ہونا، ایسی بات مت کہو ان کو جو ان کے دل پر ناگوار گزرے، اور ان کو ان کے ساتھ ہمیشہ قولاً کریمہ، محبت بری زبان سے محبت بری بات ان کے ساتھ کرو۔ میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ جب بھی کوئی بندہ اس حال میں صبح کرتا ہے، کس حال میں؟ کہ حضور فرماتے ہیں کہ اس کے والدین اسے راضی ہیں، اس کے والدین اسے راضی ہیں، وہ اپنے والدین کی اطاعت میں، ان کی فرما برداری میں، ان کی رضا کے ساتھ صبح کرتا ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ اللہ کریم اس بندے کے لیے جنت کے دو دروازے کھول دیتا ہے، جس کے لیے جو صبح اس حال میں کرتا ہے کہ اس کے والدین اس سے راضی ہیں، اس کے والدین اس بندے پہ خوش ہیں، اور پھر اسی انداز میں حضور نے فرمایا کہ اگر والدین راضی ہیں تو پھر اس بندے کا انجام، راضی نہیں ہے تو پھر حضور نے ارشاد فرمایا اس بندے کا انجام بھی اچھا نہیں ہے، اس بندے کو دوزخ جو ہے وہ اپنی طرف بلاتی ہے۔ لیکن سامعین محترم، ہمارے پاس وقت ہے، یہ جو زندگی کے لمحات ہیں ہم بارہا
सुनते हैं उलमा से, लेकिन हमें एक कोशिश भी करनी चाहिए कि हम कभी पढ़ भी तो लें। कुरान करीम में अल्लाह करीम ने हमारे लिए वाज अहकाम बयान कर दिए। हजूर अलैहिस्सलाम की बेशुमार अहदीस तैयबात है कि जिन अहदीस तैयबात को पढ़कर हम अपनी माशरती जिंदगी को बेहतर बना सकते हैं। हम ये पता कर सकते हैं कि हमारे वालदेन के हमारे ऊपर क्या हकूक हैं। अगर वालदेन हैं तो वालदेन के ऊपर औलाद के क्या हकूक हैं, इन चीजों को जानना और इन चीजों को समझना इंतहाई जरूरी है। मेरे आका करीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, हजूर अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि कितना खुश नसीब है वो शख्स, कि हजूर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि वो खुश नसीब औलाद जो अपने वालदेन को एक प्यार भरी निगाह से देखता है। हजूर फरमाते हैं कि अल्लाह करीम उसे एक मकबूल हज का सवाब अता करते हैं। काताबल्लाहु लहु हज्जतन मबरूरा औ कमा काल, हुज़ूर फरमाते हैं एक औलाद है, बेटा है या बेटी है, अपने वालदेन को प्यार भरी मोहब्बत भरी निगाह से देखता है। हुज़ूर ने इरशाद फरमाया अल्लाह करीम उसे एक मकबूल हज का सवाब अता करते हैं। अब गुलामों ने अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर दिन में एक बंदा 100 मरतबा अपने वालदेन को मोहब्बत भरी निगाह से देखता है तो या रसूल अल्लाह क्या ये सवाब उसके लिए भी है? तो मेरे आका करीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, हुज़ूर फरमाते अल्लाह करीम की शान तो इससे भी बुलंद है, इससे भी बड़ी है। अगर 1000 मरतबा भी देखेगा तो अल्लाह करीम उसे 1000 मकबूल हज्जों का सवाब अता फरमाएगा। समझने मोहतरम, कितना मौका है इंसान के पास, कितना मौका है कि इंसान सिर्फ एक मोहब्बत भरी निगाह से अपने वालदेन को देख रहा है, एक मोहब्बत भरी निगाह से अपने वालदेन के चेहरे की ज़ियारत कर रहा है। घर में बैठे बैठे इंसान को कितनी इबादत का हज के लिए इंसान कितनी मुशक्कत उठाता है। अल्लाह करीम जितनी उन्होंने की है अल्लाह करीम सबको कबूल करे, लेकिन इंसान एक निगाह देखता है, एक सेकेंड लगता है, एक सेकेंड में इंसान को अल्लाह करीम कितना अजर सवाब अता फरमाते हैं। ये चीजें हमारे लिए कि आज हमें इन चीजों को अपना की जरूरत है। मेरे आका करीम अलैहिस्सलाम वो मशहूर हदीस पाक है, हुज़ूर अलैहिस्सलाम मिंबर मुबारक पे अपने कदम मुबारक रख रहे हैं और आमीन हुज़ूर की जुबान अक़दस से निकल रहा है, हुज़ूर इरशाद फरमा रहे हैं। तो सामिने मोहतरम, जो तीसरी बात हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने जब गुलामों ने अर्ज किया तो मेरे आका करीम अलैहिस्सलाम ने जो तीसरी बात है कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जिब्रील अमीन मेरी बारगाह में यह अर्ज कर रहे थे कि ऐ मेरे आका करीम अलैहिस्सलाम, आपका रब यह इरशाद फरमा रहा है कि कितना ही बदनसीब है वो शख्स, खाक आलूद हो वो शख्स कि जिसने अपने वालदेन को, पूरे वालदेन को अपनी जिंदगी में पाया या दोनों में से किसी एक को पाया, और या रसूल अल्लाह वो उनकी खिदमत को हासिल कर, उनकी खिदमत करके जन्नत को हासिल न कर सका। अब समझने मोहतरम, जन्नत तो है ही वालदेन के कदमों को। मशहूर हदीस पाक आप सुनते रहते हैं कि हुज़ूर ने इरशाद फरमाया अल जन्नतो तहता अकदामिल उम्महात, की जन्नत माँ के कदमों के नीचे है। इंसान जितनी उनकी खिदमत करेगा उतना ही अल्लाह करीम उससे राजी होगा। हुज़ूर ने इरशाद फरमाया रिदा और रब फी रिदल वालिदैन व सुख्त रब फी सुख्तिल वालिदैन औ कमा काल, हुज़ूर फरमाते हैं कि जो अल्लाह करीम की रजा है वो वालदेन की रजा में है। और हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया जो अल्लाह करीम की नाराजगी है वो वालदेन की नाराजगी में है। सामिने मोहतरम, वालदेन अगर जिंदा है तो उनसे ज्यादा, उनके लिए, उनसे बढ़कर हमारे लिए खिदमत का कोई हकदार नहीं है। वालदेन की खिदमत करें, उनके साथ अच्छा बर्ताव करें। अगर दुनिया से जा चुके हैं तो फिर उनके लिए, अगर दुनिया से, अगर दुनिया से जा चुके हैं, अगर वालदेन दुनिया से जा चुके हैं तो फिर अगर वालदेन दुनिया से जा चुके हैं तो फिर सामिन मोहतरम उनके लिए दुआ का उनसे बढ़कर हकदार कोई नहीं है। वालदेन जिंदा है तो उनकी खिदमत करें, अगर दुनिया से जा चुके हैं तो ज्यादा नहीं कर सकते तो इतना तो कर सकते हैं कि हर रोज नमाज के बाद ये दुआ कर दें कि मौला मेरे वालदेन को बख्श दे। सूरह फातिहा पढ़ें, सूरह अखलास पढ़ें और उनको इसान सवाब करें। और ये बात याद रखें कि जो वालदेन की दुआ है वो इंसान के हक में किस तरह कबूल होती है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जब रब की बारगाह में अर्ज करते हैं कि मौला वो कौन शख्स है जो जन्नत में मेरे साथ होगा,
जो जन्नत में मेरा साथी है, तो अल्लाह करीम की तरफ से वही आती है कि ए मूसा फलां बस्ती में चले जाइए, फलां बस्ती में एक कसाब है, गोश्त का काम करता है, वो जन्नत में आपको आपके साथ होगा। जन्नत में अल्लाह करीम फरमाते हैं कि हमने आपका उसे कुर्ब अता फरमाया है। मूसा अलैहिस्सलाम जाते हैं, देखते हैं कि वो शख्स गोश्त का काम कर रहा है, वो सारा दिन गोश्त बेचता रहा, लेकिन गोश्त का एक बेहतरीन टुकड़ा उसने एक साइड पर रख दिया। जब शाम का वक्त होता है, वो उस गोश्त को साथ लेता है, अपने घर में जाता है, और घर में जाता है तो अपनी एक बूढ़ी माँ है उसकी, उस माँ को उठाता है, वो गोश्त को पकाता है, अपने मुंह में चबा कर गोश्त अपनी माँ के मुंह में डालता है, माँ की उसको खिलाता है, माँ के कपड़े धोकर उसे पहनाता है, माँ की खिदमत करता है। और जब उसने माँ की खिदमत की तो उसकी माँ की जुबान हिली और उसकी माँ की जुबान से क्या अल्फाज निकले कि ऐ मौला मेरे इस बेटे को जन्नत में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का साथ अता कर दे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जब उसकी जुबान हिली तो आपने सुन लिया कि वो क्या कह रही है, तो मूसा अलैहिस्सलाम ने उस शख्स को ये बशारत अता की कि ऐ शख्स तुझे खुशखबरी है कि अल्लाह करीम ने तेरी माँ की दुआ की वजह से जन्नत में तुझे मेरा साथ अता फरमा दिया है। इसलिए सामने मोहतरम वालदैन से बढ़कर जब वालदैन इंसान के लिए दुआ करते हैं तो वो दुआ इतना असर रखती है, वो दुआ इतनी मकबूल होती है कि इंसान उसका तसव्वुर भी नहीं कर सकता। एक तो होता है दुआ करवाना, इंसान किसी को कहे कि दुआ कर, वो भी दुआ कराना, ये भी बहुत अफजल बात है, लेकिन जो बंदा किसी के साथ ऐसा सलूक करे कि कोई दिल से खुद से दुआ दे तो उस दुआ का अपना ही मजा है। अपने वालदैन के साथ हुस्न सलूक करो, जिंदा है तो उनकी खिदमत करके, अगर दुनिया से जा चुके हैं तो आज की इस मजलिस में सामिने मोहतरम इस साले सवाब के हवाले से भी एक दुआ हदीस में आपके सामने रख देता हूं, क्योंकि ये बातें भी हमारे लिए इंतहाई जरूरी है। मेरे आका करीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, हजूर अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं क्योंकि वालदैन हैं, दुनिया से अगर जा चुके हैं तो ये फरमाते हैं या असहाबी ला तनसु अमवातकुम फी कबूरहिम, हजूर फरमाते हैं कि ऐ मेरे सहाबा अपने वो अजरात जो दुनिया से जा चुके हैं उनको उनकी कबूर में भूल न जाना, खासतन फी शहर रमजान, अज़ीज़ फरमाते हैं बिलखसूस रमजानुल मुबारक के महीने में, बाकी सारा साल अमूमी तौर पर अज़ीज़ फरमाते हैं तुम्हारे वो लोग जो दुनिया से जा चुके हैं उनको उनकी कब्रों में भूल न जाना। मेरे आका करीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया इन्ना अरवाहहुम यातूना बुयूतहुम, हुज़ूर फरमाते हैं कि बेशक वो लोग जो दुनिया से जा चुके हैं उनकी अरवा घरों में लौटती है, घरों में आती है और क्या कहती है, फयुनादी कुल्लु अहद मिनहुम अल्फबरत मिनर रिजाल वन निसाए, हुज़ूर फरमाते हैं कि उनकी जो अरवा है वो 1000 मरतबा निदा देती है मर्दों को औरतों को, वो निदा क्या देती हैं, यानी तुम्हारे दो लोग जो दुनिया से जा चुके हैं उनकी अरवा घरों में आती है और घरों में आकर तुम्हें पुकारती है, पुकार के क्या कहती है, हदीस पाक के अल्फाज सुने और इनको याद भी रखें कि हुजूर ने इरशाद फरमाया वो अरवा तुम्हें कहती है कि आतिफू अलैना बिदरहमिन, हमारे ऊपर मेहरबानी करो, क्या मेहरबानी करो, बिदरहमिन अल्लाह के रस्ते में हमारे लिए 1 दिरहम खर्च कर दो, वो तुम्हारी हमारे ऊपर मेहरबानी होगी। आज तुम इंसान दुनिया में कितना वालदैन इंसान के लिए इकट्ठा करते रहते हैं, इंसान कितनी दुनिया में दौलत इकट्ठी करता है ताकि औलाद का मुस्तकबिल बन जाए, मुस्तकबिल जरूर बनाए लेकिन औलाद की तरबियत भी ऐसी होनी चाहिए कि कल जब इंसान दुनिया से जाए तो वह औलाद इंसान के लिए दुआ करने वाली हो। हुज़ूर ने फरमाया जब इंसान दुनिया से जाता है तो उसका अमल दुनिया से मुनक़ते हो जाता है, लेकिन 3 चीजें बाकी रहती हैं, सदका जारिया है, इल्म जो फायदा बख्श वो इल्म बाकी रहता है, और तीसरी चीज हुज़ूर फरमाते हैं वाला तुम सालिहुन यदउ लहू, जो नेक औलाद है जो उस वालदैन के लिए दुआ करने वाली है वो इंसान के लिए हमेशा बाकी रहती है। जिन वालदैन ने
जिन्होंने सब कुछ दिया है, हुजूर फरमाते हैं कि वही आकर तुम्हें पुकार पुकार के कहते हैं कि आतिफू अलैना बिदिरहमिन, आज अगर तुम हमारे लिए एक दिरहम अल्लाह के रस्ते में खर्च करोगे वो तुम्हारी हमारे ऊपर मेहरबानी होगी, औ बिरहीफिन, या किसी को एक रोटी अल्लाह करीम की रजा के खातर दे दो वो तुम्हारी हमारे ऊपर मेहरबानी होगी, औ बिकसरत खुबज़िन, या रोटी का एक टुकड़ा हमारी रजा अल्लाह करीम की रजा के खातर हमारे साले सवाब के लिए किसी को दे दो वो तुम्हारी हमारे ऊपर मेहरबानी होगी, औ बिकिरात आयतिन, या कुरान करीम की एक आयत पढ़ो, अगर और कुछ ज्यादा नहीं कर सकते तो कुरान करीम की एक आयत पढ़ो, आतिफू अलैना, वो भी तुम्हारी हमारे ऊपर मेहरबानी होगी, अगर ये सब कुछ नहीं तो आओ बेदावतिन, तो इतना तो कर सकते हो रब की बारगाह में ये दुआ करो कि मौला तो उनको बख्श दे, हुजूर फरमाते हैं वो तुम्हें पुकार पुकार के कहते हैं, बिकिरात आयतिन, कुरान की एक आयत पढ़ो हमें साले सवाब करो वो तुम्हारी हमारे ऊपर मेहरबानी होगी, औ दावतिन, या हमारे लिए दुआ करो वो दुआ करना तुम्हारा हमारे ऊपर मेहरबानी होगी, औ बिकसवतिन, या किसी गरीब को कपड़े पहना दो, कसाकुम अल्लाह मिन लिबास जन्ना, अल्लाह ताला तुम्हें जन्नती लिबास अता करे। सामिने मोहतरम, आज अगर हमारे वालदेन हमारे अबाओ अजदाद हमें पुकार पुकार के ये कहें कि हमारे ऊपर मेहरबानी करो हमारे ऊपर मेहरबानी करो, किस चीज के साथ? हमारे लिए दुआ करके, हमारे लिए कुरान करीम की तिलावत करके। सामिने मोहतरम, अगर और इंसान कुछ नहीं कर सकता तो क्या हम ये बात करने से भी आजिज हैं कि हम दिन में 5 मरतबा नमाज पढ़ के रब की बारगाह में ये दुआ कर दें कि मौला तो उनको बख्श दे, तो उनको जन्नत अल-फिरदौस में आला मुकाम अता कर दे, तो उन्हें बख्श दे, उनके दराजात को बुलंद कर जितना भी हो सके। हुजूर ने फरमाया कुरान करीम की जो एक एक आयत है, वो कुरान करीम की जो एक एक आयत है उसका कितना सवाब है हम इसका तसव्वुर भी नहीं कर सकते। अक्सर हमने ये बात सुनी है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का एक कब्र के पास से गुजर होता है, वो कब्र वाले को क्या देखते हैं, कब्र वाले को अजाब हो रहा है, जब फिर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का थोड़ी देर के बाद उसी कब्र के पास से गुजर होता है तो आप क्या देखते हैं कि वही कब्र वाला जन्नत की सैर कर रहा है। तो ईसा अलैहिस्सलाम ने रब की बारगाह में अर्ज किया कि मौला ये शख्स जो पहले अजाब में मुबतला था अब यही शख्स जन्नत में है, तो अल्लाह करीम की तरफ से ये पैगाम आता है, ये वही आती है कि ए ईसा अलैहिस्सलाम, ये शख्स जब दुनिया से गया था, जब इसने दुनिया को छोड़ा था तो इसकी बीवी के पेट में इसका बच्चा था, इसकी बीवी हामिला थी, जब इसका बच्चा पैदा होता है, पैदा होने के बाद जब वो पढ़ने के काबिल होता है, जब पहली मर्तबा इसकी बीवी ने इसके बच्चे को ये पढ़ाया बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, जब इसके बच्चे की जबान से पहली मर्तबा ये निकला बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, तो ऐ ईसा अलैहिस्सलाम मेरी रहमत को ये गवारा न हुआ कि किसी की औलाद मुझे रहमानिर्रहीम कह के पुकारे, कोई मेरा नाम बुलंद करने वाला हो, कोई मेरे कुरान करीम की तिलावत करने वाला हो, कोई मेरे नाम को पुकारने वाला हो, मुझे रहमान और रहीम कहकर पुकारने वाला हो और मैं उसके वालदेन को अजाब में मुबतला रखूं। जब इसके बेटे ने पहली मर्तबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ा तो मैंने उसके पहली मर्तबा पढ़ने की वजह से इसके वालिद के सारे गुनाहों को माफ फरमा कर इसे जन्नत अता फरमा दी। इसके सामने मोहतरम, औलाद का पढ़ा हुआ कुरान करीम, औलाद की पढ़ी हुई कुरान करीम की जो आयात हैं उनकी कितनी फजीलत है वालदेन के लिए, या वो लोग जो दुनिया से जा चुके हैं उसका। कहते हैं मौलवी साहब ये पढ़ दो, मौलवी साहब ये वो बहुत अच्छा है उसके, वो नहीं खुद पढ़ना है, बहुत हम घरों में बिठाते हैं कि मदरसे से बच्चे ले आए वो कुरान करीम की तिलावत करें, बहुत अच्छी बात है, करना चाहिए बिलाशुबा ये कुरान करीम की घर में तिलावत कराना, कुरान करीम पढ़ाना, दुरूद शरीफ पढ़ाना, ये बहुत फजीलत की बात है, लेकिन ये बात याद रखें कि खुद से जो कुरान करीम पढ़ा हुआ है उसकी कितनी फजीलत है, वालदेन खुश कितने होते हैं कि मेरी औलाद वो जिनको मैंने पाला वो जिनके लिए, जरा खुद तसव्वुर करें ना कि वालदेन इंसान के लिए, आप में से भी अक्सर वालदेन है, इंसान वालदेन जो है औलाद के लिए कि
कितनी कोशिश करते हैं कि उनके मुंह में अच्छा लुकमा जाए, हलाल का लुकमा जाए। माँ जो जो औलाद के लिए रात भर जागती है उस औलाद की आराम की खातिर, सामिन मोहतरम जब वो औलाद जिस औलाद की खातिर वालदैन सब कुछ करते हैं, जब वो औलाद खुद से कुरान करीम पढ़ के उनको शाले सवाब करेगी तो सामिन मोहतरम वो कितने खुश होंगे और कितने राजी होंगे, मैं और आप उसका तसव्वुर भी नहीं कर सकते। लेकिन ये बात याद रखें कि हम तो इंसान हैं, इंसान अपनी बिसात के मुताबिक दुआ करता है, कुरान करीम की तिलावत करता है, इंसान तो अपनी बसात के मुताबिक करता है। लेकिन ये बात याद रखें, ये भी हदीस पाक है कि मेरे आका करीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, हुजूर इरशाद फरमाते हैं कि हुजूर अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि मल मय्यत फिल कब्र इल्ला कल गरीक अल मुतगव्विस, हुजूर फरमाते हैं कि जो दुनिया से जाने वाला है, जो दुनिया को छोड़ चुका है, वो कब्र में एक डूबने वाले शख्स की तरह है। यंतज़िरु दावतन, हुजूर फरमाते हैं कि वो दुआ की दुआ का मुंतजिर होता है। और हुजूर फरमाते हैं कि तलहकुहु मिन अबिन औ उम्मिन औ अखिन औ सदीकिन औ कमा काल, हुजूर फरमाते हैं कि जो दुआ उसको पहुंचती है किसकी तरफ से, मिन उम्मिन व अबिन व अखिन व सदीकिन, हुजूर फरमाते हैं जो दुआ उसके लिए उसकी माँ करती है, उसका बाप करता है, उसका भाई करता है, उसके अजीज व अकारिब करते हैं, उसकी औलाद करती है, जो भी दुआ करता है, हुजूर फरमाते हैं कि हमेशा वो कब्र में उन दुआओं की मुंतजर होती है। हुजूर फरमाते हैं फाइजा लाहिकत हो, हुजूर फरमाते हैं कि जब भी कोई उसके लिए दुआ करता है, जब भी इतनी सी बात पहुंचती है, क्या कि ऐ अल्लाह तो उसको बख्श दे, या कुरान करीम की तिलावत करके कि ऐ अल्लाह मैं उसका सवाल इसाले सवाब उसको पहुंचाता हूं। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया फाइजा लाहिकत हो, जब भी कोई उसके लिए दुआ करता है, हुजूर फरमाते हैं कान अहब्बा इलैह है मिना दुनिया व मा फीहा, हुजूर फरमाते एक तरफ दुनिया और जो कुछ दुनिया में है उस सब को रखा जाए। क्या कोई तसव्वुर कर सकता है कि दुनिया और दुनिया में कितना कुछ है, ये क्या है? हुजूर फरमाते हैं जो कुछ जितना दुनिया है और जो कुछ दुनिया में है एक पलड़े में उस सब को रखा जाए, और एक पलड़े में सिर्फ उस बात को रखा जाए, किस बात को, जो उसके अजीज व अकारिब ने ये कहा कि मौला तो उनको बख्श दे। हुजूर फरमाते हैं एक पलड़े में उस दुआ को रखा जाए, सिर्फ जो इतना सा जुमला है जिसको कहने में शायद चंद सेकंड लगे हैं, हुजूर फरमाते हैं अहब्बा इलैह है मेरा दुनिया व मा फीहा, हुजूर फरमाते हैं दुनिया और जो कुछ दुनिया में है इन तमाम चीजों से बढ़कर उसके लिए वो सिर्फ दुआ जो है वो ज्यादा महबूब होती है। इसलिए सामिन मोहतरम ये कितनी बड़ी बात है और कितनी फजीलत की बात है कि इंसान सिर्फ इतना कहता है कि मौला तो उनको बख्श दे, या कुरान करीम की एक दफा इंसान ये पढ़ दे कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस्समद लम यलिद वलम युलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद, इंसान सिर्फ एक दफा ये पढ़े तो उनको इसाले सवाब करे, आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते कि अल्लाह करीम की कितनी रहमतें और कितनी बरकतें उन पर नाजिल होगी। इसलिए ये मत सोचे कि मैंने ज्यादा नहीं पढ़ा, जितना भी पढ़ सकते हैं, अगर एक आयत भी पढ़ सकते हैं वो पढ़कर इसाले सवाब करें। और फिर मेरे आका करीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, इसलिए ये बात याद रखें कि आज के इस पुरफितन दौर में इंसान जिधर भी जाता है अगर इंसान जनाजा पढ़ता है तो पीछे खड़े हो जाते हैं, क्यों जी नमाज जनाजा के बाद दुआ नहीं करनी, दुआ नहीं मांगनी। ये बात याद रखें, दुआ करना ये इबादत है, दुआ मांगना ये इबादत है। अल्लाह करीम ने कुरान करीम में भी इरशाद फरमाया उजीबु दावत अद्दाए इजादान, के जब भी मुझसे दुआ करने वाला मुझसे दुआ करता है मैं उसकी दुआ को सुनता हूँ, उसकी दुआ को कबूल करता हूँ। और मेरे आका करीम अलैहिस्सलाम की बेशुमार अहदीस तैयबात हैं कि हुजूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया अद्दुआ हुवल इबादत, हुजूर फरमाते हैं कि दुआ इबादत है, अद्दुआ मुखुल इबादत, हुजूर फरमाते हैं दुआ इबादत का मर्ज है। और आज अगर हम साले सवाब करते हैं, साले सवाब करना दुआ मांगते हैं, तो बाज लोग हम में से भी सोचना शुरू कर देते हैं पता नहीं दुआ करना जायज है या नहीं। ये बात याद रखें, जब भी जिस भी मुकाम से दुआ की जाए सिवाय ऐसे मुकाम से जहां पर पाकी नहीं है, उस मुकाम जहां से दुआ करना मुनासिब नहीं है, बाकी जिस भी मुकाम से दुआ की जाए अल्लाह करीम दुआ को सुनते
سنتے ہیں اور دعا کو قبول کرتے ہیں. اس کے سامنے محترم اور دعا کرنا عبادت ہے. دعا چاہے نماز جنازہ کے بعد ہو, بے شمار احادیث اس کے اوپر بھی پیش کی جا سکتی ہیں. دعا چاہے نماز جنازہ کے بعد ہو, دعا چاہے کل کی ہو, جمعرات کی ہو, جب بھی دعا کی جائے, جب بھی ایصال ثواب کیا جائے, یہ تو بالکل جائز ہے. کیونکہ اللہ کریم نے قرآن کریم میں حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی اس دعا کو نقل فرما, قرآن کریم میں ارشاد فرمایا رب اجعلنی مقیم الصلاۃ, کہ اے مولا تو بنا دے, رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی, رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا کر سکتے. ربنا وتقبل دعا, ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.